जिनकी चोटी इतनी सी है उसको इतना मोटा कैसे कर सकते हैं, ग्रोथ कैसे कर सकते हैं और बालों को बिल्कुल स्मूथ एंड ग्लोसी कैसे बना सकते हैं। स्टार्ट करते हैं। आपको क्या करना है, एक कटोरी में लेना है आलमंड ऑयल, उसमें ऐड करना है 1 कैप्सूल विटामिन ई यानी कि इवियन का जेल, और उसमें ऐड करना है कम से कम 2 चम्मच एलोवेरा, और उसको अच्छे से मिक्स करना है। इसको जब आप हिलाते जाएंगे और कुछ देर बाद देखेंगे ये एक व्हाइट कलर का बहुत ही अच्छा कंडीशनर बन गया होगा। बस फिर क्या है, फिर आप अपने बालों को खोल लीजिए और इस तरह से पूरे सर पे अप्लाई करना है।